उर्दू टीचर के सामीन अस्सलाम वालेकुम पुराने जमाने की बात है कि एक बादशाह था जो अपनी रियाया पर बड़ा मेहरबान था उसने सौ किलोमीटर लंबी सड़क तामीर करने का हुक्म दिया जब सड़क तामीर हो गई और उसके अफ्ताह का वक्त आया तो उसने अपने तीन वजीरों से कहा कि एक बार पूरी सड़क का जायजा लेकर आओ ताकि पता चल सके कि कहीं कोई नुक्स तो बाकी नहीं रह गया तीनों वजीर चले गए शाम को पहला वजीर वापस आया और कहने लगा बादशाह सलामत पूरी सड़क बहुत शानदार बनी है मगर सड़क पर एक जगह कचरा पड़ा नजर आया अगर वो उठा लिया जाए तो सड़क की खूबसूरती को चार चांद लग जाएंगे। दूसरा वजीर आया तो उसने भी बिल्कुल यही अहवाल सुनाया कि सड़क पर एक जगह कचरा है अगर वो उठा लिया जाए तो सड़क पर उंगली उठाने की गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी तीसरा वजीर आया तो वो बहुत थका हुआ नजर आया और पसीने से उसके कपड़े गीले हो रहे थे और उसके हाथ में एक थैला भी था बादशाह को उसने बताया बादशाह सलामत सड़क तो बहुत आलिशान बनी है मगर सड़क पर मुझे एक जगह कचरा पड़ा नजर आया जिसकी वजह से सड़क की खूबसूरती मान पड़ गई थी मैंने उसको साफ कर दिया है अब सड़क की खूबसूरती को चार चांद लग गए हैं और वहाँ ये एक थैला भी था शायद कोई भूल गया होगा बादशाह ये सुनकर मुस्कुराया और कहा यह कचरा मैंने रखवाया था और ये थैला भी इस थैले में पैसे हैं जो तुम्हारा इनाम है और फिर बादशाह ने बुलंद आवाज में कहा दावे तो सब करते हैं और खामियां भी सब निकालते हैं चाहते सब हैं कि सब कुछ अच्छा हो जाए मगर अमल दरामद कोई नहीं करता हम अगर चाहते हैं कि हमारे माशरे में सब अच्छा हो तो हमें खुद को बदलना होगा और अपने माशरे को रोशन बनाने के लिए अपना किरदार भरपूर तरीके ऐसी अदा करना होगा